बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका अब्दुल खान। दोस्तों, ये कार्गो के ऊपर पार्ट 2 बनने जा रहा है, क्योंकि इससे पहले पार्ट 1 मैंने बनाया था कि आप कार्गो किस तरह कर सकते हैं। अगर अपना बर्ड्स किसी दूसरे शेयर कार्गो करेंगे तो किस तरह करेंगे। अब इस वीडियो में बता रहा हूँ, पार्ट 2 है, तो इसमें मैं बता रहा हूँ कि आप कार्गो किस तरह रिसीव कर सकते हैं। उसके लिए क्या प्रोसीजर होगा, कि आपको क्या क्या एहतियात करना पड़ेगा, कि अगर आप किसी से दूसरे शहर से बर्ड मंगवा रहे हैं तो आपने क्या करना है। तो सबसे पहले, अगर मेरा चैनल जो सब्सक्राइब नहीं करो तो मेरा चैनल असील हिंसलर को सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। तो वीडियो करते हैं जी शुरू। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, अगर आपने किसी फेसबुक पेज पे या व्हाट्सएप या OLX कहीं से भी आपने मुर्गा ख़रीदा है, तो आपने उसको अपने पास लाना किस तरह, मतलब दूसरे शहर से, जैसे पंजाब से आप कराची मंगा रहे हैं, तो आपने करना किस तरह होगा, उससे किस तरह लेना होगा। दोस्तों, आपने क्या करना होगा, सबसे पहले उसकी जिससे आप बर्ड ख़रीद रहे हैं, बर्ड आप उससे ले रहे हैं, आपने उसको बोलना है कि उस बर्ड के साथ, उस मुर्गा या मुर्गी के साथ अपनी वीडियो बनाएं। उसको बोलें जिससे आप ले रहे हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें धोखेबाजी बहुत होती है कि आप उसको आपको बोलते हैं कि मेरे पास ये बर्ड है, फ़लाना मुर्गा है, तो आप उसको क्या करते हैं, पैसे भेज दे दें। तो आगे वीडियो में ये बताऊँ कि पैसे किस तरह आपने उसको भेजने हैं। तो आप उसको पैसे भेज देते, फिर आपको चीज़ नहीं भिजवाया, मुर्गा नहीं भिजवा, तो आपके पैसे नुकसान हो जाएगा आपको। तो आपने पूरे प्रॉपरली आपने करना क्या है कि उसके पहले, सबसे पहले आपने उसको बोलना है कि भाई जो आपने मुझे मुर्गा मैंने जो पसंद किया है, इस मुर्गे के बारे में, पर कोई परिंदे के बारे में जो आपसे बात हुई है, तो आप उसकी वीडियो बनाएं, मुझे व्हाट्सअप करें, और उस वीडियो के अंदर आप ख़ुद भी आएँ, उस बर्ड को अपने हाथ में उठा के दिखाएँ जिससे आप परिंदा ख़रीद रहे हो। उसको बोलें कि अपने NIC की जो तस्वीर होगी, NIC की तस्वीर खींच के मुझे व्हाट्सअप कर दें, ताकि आपको प्रूफ हो कि मैंने इस फ़लाने बंदे का वीडियो भी इससे ले ली है, इसका फ़ोन नंबर भी मेरे पास आ गया है, और इसकी मैंने NIC की तस्वीर भी ले ली मैंने NIC की। तो आपके पास प्रूफ हो जाएगा कि भाई ये बंदा सही है। अगर जो बंदा करप्ट होगा तो आपको ये सारी चीज़ें नहीं करके देगा, क्योंकि वो बोलेगा भाई आपने लेना तो लो, तो आप उससे वो बर्ड ना ख़रीदें, क्योंकि आपको धोखा दे रहा होगा। जब ये सारी चीज़ आपको दे देगा तो आप सब एतमाद कर लेना कि भाई हाँ, इसने भी ये वही बंदा है और ये सही चीज़ बेच रहा है। फिर आपने क्या करना है, आपने उसको क्या करना है, फिर आप बर्ड पसंद आ गया, फिर वो कार्गो वाले गाड़ी के पास जाएगा, जो ड्राइवर होती है, बसें होती हैं, तो वो ख़ुद ही उससे बात करेगा, आपको बात करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपने क्या करना होगा, आपने उस दिन जाके अपने जो आपका बस अड्डा होता है, जहाँ पर बसें आती हैं अड्डे पे, तो आपने वहाँ जाके खाली वहाँ से उठाना होगा, ड्राइवर से लेना होगा। तो पूरा मुकम्मल तरीके बता रहा हूँ आपने क्या करना होगा। आपने उससे क्या किया, अभी चीज़ ले ली, मतलब उसका NIC ले लिया और उसका मालूम कर लिया कि भाई ये बर्ड्स इसी का ही है। तो फिर उसके बाद आपने क्या करना है, आपने उसको 1000 या 2000 आपने ईजी पैसा कर देना है कि कंफर्म हो जाए भाई आप ही लेंगे ये बर्ड। तो आपने उसको ईजी पैसा कर देना, आपने उससे एक नंबर ले लेना है, ईजी पैसे कर दिया, जेस पैसा होता है, आपने दो कुछ भी हो आपने वो कर देना, ईजी पैसा या जेस पैसा आपने उसको कर देना 1000। तो पूरे पैसे नहीं करने, थोड़े से पैसे करने, आधे पैसे कर दें या 1000 2000 रुपये कर दें कि आपको पक्का हो जाए, डन हो जाए। फिर वो किसी दिन आपको भिजवा रहा होगा, कोई भी एक दिन आपको बता देगा कि फ़लाने 11 बजे या 10 बजे बस आपके कराची पेशावर से या पंजाब से कराची पहुंच जाएगी। तो आपको कराची जाना होगा, जहाँ पर आपका अड्डा होगा। KPK में रहते तो आपको KPK में बस का अड्डा होगा, पंजाब में रहते तो पंजाब में बस का अड्डा होगा। मैं कराची में रहता हूँ तो इसलिए मैं कराची की बात करूँगा। जैसे मैं वहाँ कराची में चला आता हूँ, कराची का जो अड्डा है वहाँ चला आऊँगा मैं, तो वहाँ मैं खड़ा रहूँगा। जहाँ मुर्गा आ भी किधर से, आपने ये भी देखना है। पंजाब से आ रहा तो कराची के अंदर पंजाब अड्डे पे खड़ा हूँ, जहाँ पर पंजाब की बसें आती है। अगर KPK से मंगा रहे हैं तो आपने KPK अड्डे पे जाना है, कराची के अंदर ही KPK का अड्डा होगा एक, वहाँ आपने जो खड़ा होना है, क्योंकि वहाँ पर KPK की बसें आएगी। तो इसी तरह आपने वहाँ जाकर खड़ा हो जाना है, उसको पैसे देने के बाद ही आपको फिर बताएगा किस दिन में भिजवा रहा हूँ आपके मुर्गा, उस दिन आपने फिर वहाँ खड़ा हो जाना है। होगा 10 बजे होगा, 11 बजे हो, आपको टाइम बता देगा बस वाले से टाइम पूछ के। और आपने दोस्तों उसको ये भी बोलना है कि जिस बस में आप क्या नाम है, आप कार्गो करवा रहे हैं, उस बस की तस्वीर और जब कार्गो हो रही हो उस टाइम की वीडियो, जो आप बॉक्स के अंदर परिंदा कोई भी डाल रहे हो, बर्ड डाल रहे हो, मुर्गा डाल रहे हो, उसकी वीडियो और बस वाले का नंबर और बस का भी नंबर। तो आपने फिर उसको क्या करना है, आपने उससे वो ले लिया। फिर आपने क्या करना है, जब वो आपको ये तो सारी चीज़ें भिजवा देगा, बस की तस्वीर भिजवा देगा, बस वाले का नंबर, और जिस टाइम कार्गो कर रहा होगा उस डब्बे, मतलब पूरा दिखा देगा आपको कि भाई मैं कार्गो कर रहा हूँ, देख लें, वीडियो बना के शॉर्ट सी वीडियो बना के आपको व्हाट्सअप पे सेंड कर देगा। तो आप समझ जाना भाई मेरा जो बर्ड है वो वहाँ से पंजाब या KPK से निकल चुका है कराची के लिए। फिर आपने क्या करना है, जो बाकी पैसे बचे हों वो आपने उसको ईजी पैसा कर देने, जो आपने उसको जितने पैसे और भी देने होंगे ना, तो आप उसको ईजी पैसा कर दें बाकी पैसे। फिर जब आपका परिंदा आ जाएगा, कराची पहुंच जाएगा बर्ड जब आपका, तो फिर आपने क्या करना, उस टाइम पे जिस टाइम उसने बताया 11 बजे 12 बजे बस आएगी
या आपने बस वाले को ख़ुद भी फ़ोन कर देना, भाई बस अभी कहाँ तक पहुँची है और कितनी देर में पहुँच जाएगी अड्डे पर। तो फिर आप उसी हिसाब से वहाँ खड़े हो जाएंगे। तो जब बस आएगी तो फिर आपने क्या करना, जब कंडक्टर होगा, ड्राइवर होगा, आपने उसको बोल देना भाई ये यही बस है, मेरे पास की तस्वीर भी है, ये वो बस है जिसमें मैंने मियाँ वाली से KPK से मैंने मुर्गा मंगाया है कार्गो करके। तो आप उसको बस की तस्वीर भी दिखा देंगे। फिर वो आपको बोलेगा जिससे आपने मुर्गा मंगाया है उसकी बात करवा दो हमसे। तो आपने क्या करना है, आपने उसको फ़ोन मिला के उससे बात करवा देनी जिससे आपने मुर्गा मंगाया। फिर वो आप उसको फ़ोन करके बोलेंगे भाई मेरे को ये मुर्गा, मैं बस के पास ही खड़ा हूँ, ड्राइवर से आप बात कर लें कि मैं वही बंदा हूँ जिसने आपसे मुर्गा ख़रीदा था। तो ड्राइवर से बात करेगा, तो ड्राइवर क्या करेगा, ईज़िली आपको फिर वो फ़ोन में बात करके आपको जो आपका कार्गो होगा, परिंदा होगा, बर्ड होगा, जो बॉक्स में होगा वो आपको दे देगा। तो यही वीडियो थी कि कार्गो किस तरह रिसीव करें। इज़िली सारे मैंने तरीके बता दिए आपने किस तरह करना है और कैसे करना है। अगर इस तरह करते रहेंगे तो आपका बर्ड ईज़िली यहाँ पहुँच जाएगा। मेरा ख़ुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने इसकी वीडियो भी शेयर की थी आप लोगों के साथ जब मैंने कार्गो रिसीव की थी। तो उसकी वीडियो में मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे रहा हूँ कि मैंने जब रिसीव करके मैं घर पे ले आया था तो मैंने को जो अनबॉक्स किया था मैंने उसको, तो भी उसकी वीडियो मैं इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो दोस्तों यही वीडियो कार्गो के ऊपर आप कार्गो किस तरह रिसीव करें और जो कार्गो आपका अगर कार्गो किस तरह करवाएंगे उसकी भी मैंने पार्ट 1 बनाया हुआ है, उसकी भी मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर किसी ने कार्गो करवाना हो तो वो वीडियो भी देख सकते हैं कि कार्गो किस तरह होता है। ये तो थी कार्गो के रिसीव के ऊपर, ये पार्ट 2 था। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल नसीन इंसलर को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबाएँ ताकि हर आने वाली इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों लाइक भी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।